तो आज हम क्या पढ़ेंगे? फोनिक साउंड ऑफ आई। ठीक है, क्या पढ़ेंगे? फोनिक साउंड ऑफ आई। हाँ, तो ये क्या है? नेदद। जेड से किसकी आवाज आती है? देती। जे। दे। आई से किसकी आवाज आती है? ई। ई। किसकी आती है? ई। टी। और पी से किसकी आती है? पैती। पे की। तो इसको हम कैसे पढ़ेंगे? ज ई पे। पे। क्या बन गया? जिप। डिप। ठीक है, क्या बन गया ये? जिप। ये क्या है? एन। एन से किसकी आवाज आती है? ने। नेट। ने ई ब। बे। बी से किसकी आवाज आती है? बे। बैटी। तो ये क्या बन गया? न ई ब। निब। निब। क्या बन गया? निब। पैंती निब। पेन की निब। हाँ ठीक है वही। तो अभी ये क्या है? के से किसकी आवाज आती है? टेडी। हाँ, क। आई से किसकी आती है? एटी। क्या बताया था मैंने अभी? ई। हाँ, ई। और डी से किसकी आती है? डेटी। डे की। वेरी गुड। तो कैसे पढ़ेंगे हम इसको? क ई ड। डे। किड। टिड। क्या बन गया ये? टिड टावर। किड होता है बच्चा। ठीक है। ओके, अभी बी से किसकी आवाज आई थी? बे। हाँ, ब। आई से किसकी आती है? ई। और ने एन से किसकी आती है? ने की। नेटी। तो ब ई ने क्या बन गया? बिन। बिन ट्वेट। बिन मतलब ये? डस्टबिन। हाँ, वेरी गुड। डस्टबिन यानी कि कूड़ादान। ठीक है, फिर ये क्या है? आई। आई से किसकी आवाज आती है? ई। एन से न। ने। के से क। ते। ई एन। क। ते। इंक। मैंने अन बोल दिया था। तो एन नहीं बोलना ना, और ना पूरा न बोलना, ऐसे बोलते हैं ई क। इंक। ठीक है, पी से किसकी साउंड आती है? पीठे पैटी। पे। आई से किसकी आती है? थे ईटी। ए की। और जी से किसकी आती है? डैटी। ग की। वेरी गुड। तो ये क्या बन गया? प ई ग। क्या बन गया? पिग। पिग। क्या बन गया? पिपा पिग। पिपा पिग ने। अभी पिपा पिग को छोड़ो, कार्टून से ध्यान हटाओ और होमवर्क में ध्यान दो। ठीक है, ये पढ़ रहे हो ना? ने बन गया पिग। पिग। पिग मीन्स 12। वेरी गुड। तो अभी आगे पढ़ो। ये क्या है? डब्ल्यू। डब्लू। डब्लू से किसकी आवाज आती है? डैडी। वे। वे। व ई। जी से किसकी आई थी? ग। क्या बन गया? व ई ग। विग। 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 ठीक है, बाल। हाँ बाल। होते। ठीक है, तो अभी के से किसकी साउंड आती है? टेटी। क। आई से ई। और एन से किसकी बताई थी? न। और ग। क ई ग। किंग। किंग मतलब लादा। हाँ, किंग मतलब राजा। ठीक है, तो ऐसे ही ये आपको आगे ना पता चल गया। तो इसका जो प्रैक्टिस टाइम है, जो दोबारा से प्रैक्टिस करवा दूँ? चलो, तो अब की बार आप बोलोगे। ठीक है, ये क्या है? जेड। जेड से किसकी साउंड आती है? ज। बोलना। ज ई पे। क्या बन गया? जिप। हाँ, ये पढ़ो। न ई बे। क्या बन गया? निब। वेरी गुड। ये क ई ड। क्या बन गया? किड। ब ई न। बिन। हाँ, वैसे ही। तो ये आई से? हाँ, कूड़ादान। आई से किसकी साउंड आती है? क्या बताया था मैंने? ई। वेरी गुड। ई
इंक, ते इंक इंट क्या बन गया? इंट हाँ, अच्छे से बोलो रेहान, मजाक नहीं चल रहा ये। तीता मैम के साथ भी ऐसे ही मस्ती करोगे? नहीं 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 फिर अच्छे से पढ़ो। प पे ई ई जी से किसकी साउंड आती है? दे हाँ, तो क्या बन गया? प ई ग ग। क्या बन गया? बिग हाँ, पिग। अच्छा, डब्लू से किसकी बताया था मैंने? देवलू थे व दे व ई ई ग दे क्या बन गया? विग। विद ठीक है, ये क ते ई ई अन ग दे किंग। तीन ठीक है, मतलब लादा किंग मतलब राजा। तो मैम ने आज आपको क्या दिया इसका? प्रैक्टिस टाइम, पेज नंबर 16। ठीक है, तो आपको ये करने हैं। ठीक है, हाँ जी, एक बार पकड़ो तो इसको, पकड़ो अच्छे से पकड़ो। हाँ ये वाले करने हैं आपको। ठीक है, ने हाँ। मतलब वे बर्तन अरे नहीं, ये आपको बताना है इसमें, ये मतलब पिक्चर दे रखी है। सुनो, हाँ हाँ हाँ, पहले ये देखो, जैसे ये पिक्चर दे रखी है और ये दे रखी, ये दे रखी, और नीचे इनके नेम दे रखे हैं। तो आपको ये क्या था? निब। तो इसमें आपको ये ढूंढना है कि इसमें निब कहाँ है। निब एन, पता है देखो एन से किसकी साउंड आती है? न। मतलब ने है निब पहले आप पढ़ के देखो। न ई ब ब क्या बन गया? निब। निब और ये क्या है? मुझे पता चले नहीं, एक बार ये भी तो देखो ना। एस से किसकी साउंड आती है? स ई प सिप। ज ई प जिप। तो अब इसमें से निब कौन सा था? कौन सा पढ़ा था आपने? हाँ, ठीक है, ने मैं ढूंढ ढूंढ लोगे, अपने आप कर लोगे इसको। आते चलो आते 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 हाँ, तो अब जैसे ये निब है ना, तो ये निब हुआ, तो इसके ऊपर हम क्या कर देंगे? वेरी गुड, सर्कल। अभी ये बाकी क्या करो, ये पढ़ो, करो फटाफट करो बेटा, ये जितना काम रह गया। नेता है क्या पिक्चर किसकी है ये? पिद्दू थोड़ा सा ऐसे पिद्दू, बैठो। पिद्दू। हाँ, पार्टी लगाओ एक बार। मुझे पिद्दू ढूंढना है हाँ, आपको पिग ढूंढना है। ने है मैं क्यों बताऊं, मैंने तो अभी सिखाया था, पढ़ के देखो आप। बोलना ये पढ़ के देखो। स ई प क्या बन गया? सिप। ये क्या बन गया? र ई ग रिग। और ये क्या बन गया? पी से किसकी साउंड आती है? पै की। पै ई ग पिग। कौन सा हुआ पिग? पता चल गया आपको? ये क्या है? बोई बोए तो है, लेकिन है क्या ये? मैंने जब पढ़ाया तो क्या पढ़ाया था? ये पढ़ाया था ना मैंने, ये वाला क ई ड किड। क्या था ये? किड। किड मीन्स बच्चा। मैं नहीं बताऊंगी इस बार बिल्कुल। हाँ, तो करो, सर्कल कर दो जो भी है। वेरी गुड, होमवर्क कंप्लीट। मैं वीडियो को ऑफ कर दूं? ऑफ कर दो। ओके, बाय बाय। बाय। कैसे दिखाना अपनी गंदी सी शकल।